بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین آواز پاکستان عبد الباسط کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید ہے آپ کا پچھلا ہفتہ اچھا گزرا ہوگا. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں. ناظرین آج کچھ موضوعات ہیں جس پہ ہم آج تبصرہ کریں گے اور پروگرام کے آخری حصے میں آپ کی کالز بھی لیں گے. ہمیں ان موضوعات جو آج ڈسکس ہوں گے اس پروگرام میں اس کے بعد حوالے سے آپ کے کوئی سوالات ہوں یا کامنٹس ہوں تو ہمیں ضرور کال کیجیے گا. ناظرین آج بات کچھ یوں ہے کہ افواہیں اگر ہیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں تو ان کو بہتر یہی ہوتا ہے کہ نظر انداز کر دیا جائے, کیونکہ آپ ہر بات کا جواب تو دے نہیں سکتے. تو بہتر یہی ہوتا ہے کہ کچھ درگزر کر دیں, کچھ نظر انداز کر دیں اور زندگی کو آگے چلتے رہنا دینا چاہیے. لیکن جب افواہیں قومی معاملات کے بارے میں ہوں یا سنجیدہ نوعیت کی ہوں تو انہیں نظر انداز بھی نہیں کیا جا سکتا, ان کا بھارت نوٹس لینا پڑتا ہے. آج کل سوشل میڈیا پہ ایک خبر ہے جو کہ تقریباً وائرل ہوئی ہے اور وہ یہ ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب بھارت میں موجود تھے جب اسرائیلی پرائم منسٹر نتنیاہو وہاں کا دورہ کر رہے تھے, اور ان خبروں کے مطابق ان کی ملاقات ایک مشترکہ ملاقات ہوئی وزیر اعظم نریندر مودی سے اور اسرائیلی پرائم منسٹر سے. مجھے نہیں معلوم کہ یہ بات درست ہے یا غلط ہے, لیکن افسوس سے کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اچکزئی صاحب کی طرف سے نہ اس خبر کے حوالے سے کوئی تردید آئی ہے, نہ تصدیق ہوئی ہے, نہ انہوں نے کہا ہے کہ میں نے ملاقات کی ہے, یا یہ بھی نہیں کہا کہ ملاقات نہیں کی, یہ بھی نہیں کہا کہ میں بھارت نہیں گیا تھا یا گیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ خبر بہت اہم ہے. اگر یہ افواہ ہے, خبر غلط ہے, تو اچکزئی صاحب کو اس کی فوراً تردید کرنی چاہیے, اور اگر نہیں ہے اور لگتا کچھ یوں ہے کیونکہ ابھی تک ان کی طرف سے خاموشی ہے, تو غالب امکان یہی ہے کہ شاید یہ خبر درست ہے. وہ شاید بھارت گئے ہوں, لیکن ضروری نہیں ہے کہ بھارت جا کر ان کی ملاقات بھی ہوئی ہو. تو یہ اس کو بھارل اس خبر کے حوالے سے اچکزئی صاحب کو اپنی پوزیشن کلیئر کرنی چاہیے, کیونکہ یہ ایک بڑا حساس معاملہ ہے اور اس کو میں بحیثیت پاکستانی کسی طور بھی نظر انداز نہیں کر سکتا. گو کہ میرے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے, لیکن میں آواز تو اٹھا سکتا ہوں. اگر یہ واقعی ملاقات ہوئی ہے جس طرح سوشل میڈیا پہ ذکر کیا جا رہا ہے, تو ہمیں اچکزئی صاحب چونکہ پارلیمنٹیرین ہیں, ہمیں ان سے اس بات کا جواب چاہیے کہ آیا وہ پہلے تو یہ بتائیں کہ بھارت گئے تھے, اور اگر گئے تھے, ایک نجی دورہ بھی ہو سکتا ہے, بھارت جانے میں کوئی بساط خود کوئی قباحت نہیں ہے, لیکن ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے اور اچکزئی صاحب کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ اگر بھارت گئے تھے تو آیا ان کی یہ مشترکہ ان دونوں لیڈروں سے ملاقات مشترکہ ملاقات ہوئی کہ نہیں. اگر نہیں ہوئی تو اس کی تردید کر دیں, اور اگر وہ خاموش رہیں گے تو اس بات کو تقویت ملے گی کہ واقعی یہ جو خبر ہے سوشل میڈیا پہ یہ درست ہے اور ان کی ملاقات ہوئی تھی. اور اگر یہ خبر درست ہے تو پھر بھی اچکزئی صاحب کو اپنی پوزیشن واضح کرنی چاہیے کہ اس ملاقات کا آخر مقصد کیا تھا. اگر وہ بھارت کے وزیر اعظم اور اسرائیلی پرائم منسٹر سے اس طرح ملاقات کر رہے ہیں تو یہ بالکل ایک ناقابل قبول بات ہے, کیونکہ ہم اسرائیل کو سرے سے تسلیم ہی نہیں کرتے, اور اس کے وزیر اعظم سے بھارت میں ملاقات کرنا تو میں سمجھتا ہوں بہت ہی نامناسب بات ہے. لیکن میں ابھی بھی کوئی کنکلوژن ڈرا نہیں کر رہا. یہ تو بات اچکزئی صاحب نے کلیئر کرنی ہے کہ آیا انہوں نے پہلے تو یہ کلیئر کریں بھارت کا دورہ کیا, اگر نجی دورہ تھا, دورہ کیا, لوگ دورہ جاتے ہیں, وزٹ کرتے ہیں, اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, لیکن ان کو یہ بات بھارل واضح کرنی ہے کہ آیا یہ جو خبریں سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں یہ ٹھیک ہیں, درست ہیں یا نہیں. تو میں امید کرتا ہوں. اور پھر دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ ان خبروں میں ایک یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ اچکزئی صاحب نے واپس آ کر سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اپنی ملاقات کے بارے میں آگاہ بھی کیا, ان کو بریف بھی کیا. اب نواز شریف صاحب پہ بھی یہ لازم ہے کہ وہ بھی عوام کو بتائیں کہ آیا اچکزئی صاحب نے اس قسم کی بریفنگ دی ہے, ان کو اپنی ملاقات سے آگاہ کیا ہے نہیں کیا. تو ان پہ بھی میں سمجھتا ہوں ایک سابق وزیر اعظم کے ہونے کے ناطے سے ان پہ بھی لازم ہے
कि इन खबरों की फौरन तरदीद करें, क्योंकि हम ये तवक्को नहीं रखते अपने सियासी कायदीन से कि वो इन किस्म की एक्टिविटीज़ में मुलव्वस हों जो कि किसी तौर भी रियासत के मफाद में नहीं हैं। और दूसरी तरफ नाजरीन, एक और भी इस बात का एक और पहलू भी है, और वो ये है कि पार्लियामेंट को भी, क्योंकि ये काफ़ी दिनों से ये सोशल मीडिया पे ये खबर आ रही है, पार्लियामेंट एक सुप्रीम इदारा है, इसमें कोई शक नहीं है। आजकल बड़ी बहस भी हो रही है पार्लियामेंट की तौकीर के हवाले से कि इमरान खान ने बहुत बुरा भला कहा पार्लियामेंट को, जो कि उनको जेब नहीं देता था क्योंकि वो खुद पार्लियामेंटेरियन हैं। ये बहस अहम है और लोग शायद इसी वजह से कर भी रहे हैं, लेकिन पार्लियामेंट को भी अपनी इज्जत खुद करवानी है। और अगर आज पार्लियामेंट ये उठ के अचकज़ई साहब से सवाल पूछे और उनसे एक्सप्लेनेशन मांगे कि जो सोशल मीडिया पे खबरें आ रही हैं ये दुरुस्त हैं कि नहीं, तो पार्लियामेंट का भी कोई हक बनता है या फर्ज बनता है कि वो अचकज़ई साहब को रेप्रीमांड करें, उनसे पूछें। वैसे तो बहुत तकारीर करते हैं, लेकिन जब रियासत की बात आती है, रियासत के मफादात की बात आती है, तो हम देखते हैं, और ख़ास तौर पर चूंकि अचकज़ई साहब इस वक्त कॉलिशन गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, तो थोड़ा सा पार्लियामेंट भी इस वक्त जो लहजा इख्तियार, अव्वल तो उन्होंने कुछ इसके बारे में अचकज़ई साहब से सवालात ही नहीं किए, लेकिन पार्लियामेंट का भी मैं समझता हूँ फ़र्ज बनता है कि वो इस मसले को संजीदगी के साथ देखें और अचकज़ई साहब से पूछें कि ये बात दुरुस्त है या नहीं। मैं अभी भी ये नहीं कहता कि ये बात दुरुस्त है, मैं बेनिफिट ऑफ द डाउट भारत हमें देना चाहिए, क्योंकि ये सोशल मीडिया पे बातचीत हो रही है, मुमकिन है इससे हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक ना हो, लेकिन भारत अचकज़ई साहब पे ये लाजिम है कि वो अपनी पोजीशन वाज़े करें। वो कह सकते हैं कि मैं गया था लेकिन मेरी कोई मुलाकात नहीं हुई, या ये भी हो सकता है कि वो भारत गए ही ना हो, ये भी किसी ने वैसी बेपर की उड़ा ली हो, लेकिन अचकज़ई साहब को भारत और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब को भी अपनी पोजीशन वाज़े करनी चाहिए, क्योंकि दोनों का नाम इस खबर में आ रहा है, और ये मैं समझता हूँ बड़ी अहम अफवाह है या खबर है, जो भी आप इसे कह लें, लेकिन इसको भारत क्लियर होना चाहिए, अचकज़ई साहब को वाज़े करना चाहिए, क्योंकि इससे और बहुत से खदशात जन्म लेते हैं, और ये किसी तौर भी हमारी रियासत के लिए अच्छा नहीं है और हकूमत के लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि अचकज़ई साहब हकूमत का हिस्सा हैं, तो किसी तौर भी ये मुनासिब नहीं है कि इस किस्म की अफवाहों को परवान चढ़ने देना चाहिए या फरोग देना चाहिए। अगर कोई ऐसी बात नहीं है तो उसको निप इन द बड वाली बात है, उसको वहीं ख़त्म कर देना चाहिए, ताकि इस किस्म की बातें लोग न करें और मज़ीद जो शक व शुभात हैं वो पैदा ना हों। ये हमारा सबका मुल्क है और हमें अपने वतन से बहुत प्यार है, और हम किसी तौर भी ये नहीं चाहेंगे, जो भी इसके खिलाफ साजिशें हो रही हैं हम चाहेंगे कि उनको हम एक्सपोज करें, सामने लाएं, लेकिन ये एक बुनियादी तौर पे सोशल मीडिया पे खबर थी, और चूंकि अचकज़ई साहब की तरफ से भी कोई तरदीद या इसके बारे में कोई उनका रिएक्शन नहीं आया, तो मैंने सोचा कि इसको हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी है। हम इन खबरों को, इन अफवाहों को, अगर हम इन्हें से अफवाह कहते हैं और अगर वाकई अफवाह है, तो उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अचकज़ई साहब को भारत अपनी पोजीशन क्लियर करनी चाहिए, और ये उनका मैं समझता हूँ कौमी फरीजा भी है, इससे पहले कि हम कोई गलत कंक्लूजन्स ड्रॉ करें उनके बारे में। इससे पहले मैं समझता हूँ ये बेहतर है कि अचकज़ई साहब अपनी पोजीशन वाज़े करें, और आया उन्होंने भारत का दौरा किया है, और अगर किया है और वाकई इस किस्म की कोई मुलाकात हुई है नहीं हुई है, तो उनको अपनी पोजीशन को वाज़े करना चाहिए। और साथ में ये भी बड़ी अहम बात है नाज़रीन, के इन्हीं दिनों सदर साबिक अफगानिस्तान के साबिक सदर हामिद कारज़ई भी वहाँ मौजूद थे, और शायद उनसे भी उनकी मुलाकात हुई हो, हमारे इल्म में नहीं है, लेकिन ये सारी बातें बड़ी अहमियत की हामिल हैं, और इसके बारे में अचकज़ई साहब को, नवाज शरीफ साहब को अपनी पोजीशन वाज़े करनी चाहिए, और साथ साथ पार्लियामेंट को, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया, पार्लियामेंट को भी इस हवाले से अपना फ़र्ज अदा करना चाहिए। और चूंकि ये रियासत का मामला है, ये कोई सियासत नहीं है, इसलिए पार्लियामेंट का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो
जहां रियासत के अमूर होते हैं, रियासत के मफादात होते हैं, तो उसमें कोई गुंजाइश नहीं है किसी किस्म की रियायत की। तो इस वजह से हम पार्लियामेंट से भी ये उम्मीद रखते हैं कि वो अपना जो अपने जो फराइज हैं उनको बखूबी निभाएगी। हामिद कारजाई साहब का जिक्र किया, तो नाज़रीन पिछले हफ्ते में एक आर्टिकल पढ़ रहा था, एक बड़ा जरीदा है, बड़ा जाना पहचाना जरीदा है US का, काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस का, फॉरेन अफेयर्स के नाम से इशू होता है। उसमें एक आर्टिकल लिखा है जनरल स्टैन मैक्रिस्टल ने। अगर आप या आपको याद हो नाज़रीन, तो जनरल स्टैन मैक्रिस्टल जो वहाँ पे इंटरनेशनल कोलिशन फोर्सेस थी या हैं अफगानिस्तान में, उसका उनका कमांडर उन फोर्सेस का कमांडर रहे हैं 2009-2010 तक, और फिर इनको ओबामा ने वक्त से पहले ही अपनी इस पोजीशन से रिमूव कर दिया था, क्योंकि इन्होंने एक इंटरव्यू में, जनरल मैक्रिस्टल ने एक इंटरव्यू में प्रेसिडेंट ओबामा पे तनकीद की थी कि वो बड़े डिसअपॉइंटिंग हैं और डिसएंगेज्ड हैं, इस किस्म के अलकाब से नवाजा था प्रेसिडेंट ओबामा को, जिसकी वजह से प्रेसिडेंट ओबामा को जनरल मैक्रिस्टल को अपने इस ओहदे से अलग करना पड़ा। उनके इस आर्टिकल में जो अफगानिस्तान से मुतालिक है, बड़ा दिलचस्प आर्टिकल है, और उसमें हमारे लिए भी बहुत कुछ है पाकिस्तान के लिए अगर हम कुछ वाकई समझना चाहते हैं। जनरल मैक्रिस्टल अफगानिस्तान की सूरत हाल को डिस्कस करते हुए कहते हैं कि अमेरिका के लिए लगता यूं है कि तीन बुनियादी ऑप्शंस अवेलेबल हैं, मुमकिन ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन ये है कि अमेरिका अफगानिस्तान से अपनी जो प्रेजेंस है, फोर्सेस है, बिल्कुल कम कर दे और उनको एक मामूली नॉमिनल सतह पे ले आए, और उसका काम बस यही हो कि वो अफगान हुकूमत को एडवाइस करे, और उसके बाद देखा जाए अगर उन ट्रेनर्स की या एडवाइजर्स की भी ज़रूरत नहीं है तो उनको भी विड्रॉ कर दे। तो बुनियादी तौर पे वो ये कहना चाहते हैं कि एक ऑप्शन तो ये है कि अफगानिस्तान से अमरीका बिल्कुल विड्रॉ कर जाए और अब वॉशिंगटन वापस चला जाए। दूसरा ऑप्शन ये है कि सर्च करे, जिस तरह मैक्रिस्टल साहब के ज़माने में भी हुआ था, और एक कि इस वक्त अगर 12,000 ट्रुप्स हैं तो उन ट्रुप्स की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ा दी जाए और पूरे अफगानिस्तान में एक बार फिर ऑपरेशंस किए जाएं, तालिबान को और जो भी रेजिस्टेंस मिलिशिया है उसको टारगेट किया जाए, उनको ख़त्म किया जाए और भरपूर तरीके से रेजिस्टेंस को ख़त्म करके और अफगानिस्तान हुकूमत की रिट कायम की जाए। और इसके लिए उनका ख्याल ये है कि ये पहला अगर ऑप्शन भी मुमकिन नहीं है तो ये भी ऑप्शन मुमकिन नहीं है, और उसकी बुनियादी वजह वो जनरल मैक्रिस्टल ये बताते हैं क्योंकि इस वक्त अमेरिका में वो एपिटाइट नहीं है कि ज़्यादा फोर्सेस कमिट कर दी जाएं, रिसोर्सेस नहीं हैं, और उसके बाद अमेरिका के लोग इस बात के मुतहम्मिल भी नहीं हो सकते कि बॉडी बैग्स और उनको मिलें, तो इस वजह से ये ऑप्शन भी अवेलेबल नहीं है अमेरिका के पास कि सर्च की जाए या ट्रुप्स की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ा दी जाए, तो ये ऑप्शन भी ना होने के बराबर ही है। तीसरा और आखिरी ऑप्शन जो वो समझते हैं कि शायद इस वक्त ही एक वाहिद ऑप्शन है, और वो ये है कि जो इस वक्त अमेरिका जिस तरह डील कर रहा है इसी तरह ही डील करता रहे अफगानिस्तान के साथ, ट्रुप्स की तादाद जो इस वक्त है तकरीबन वैसी ही रहे और साथ साथ ट्रेनिंग पे ज़्यादा एम्फेसिस हो जाए, और उसके अलावा जो एयर स्ट्राइक्स हैं, ड्रोन का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया जाना चाहिए, ताकि और इसके बजाय कि ट्रुप्स ज़्यादा हों ग्राउंड पे, एयर स्ट्राइक्स पे, एयर फोर्स पे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, और जो टारगेट्स हैं एयर टारगेट्स होने चाहिए, और इसी तरह ही रेजिस्टेंस तालिबान को ख़त्म करने का एक बेहतरीन तरीका है। और साथ वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो हैं टारगेट्स अगर कोई हैं तो उनको भी हमें रूल आउट नहीं करना चाहिए, पाकिस्तान के अंदर भी हम ऑपरेशन, हमें उसका जो ऑप्शन है वो खुला रखना चाहिए, क्योंकि चूँकि पाकिस्तान हब से तआवुन नहीं कर रहा हक्कानी नेटवर्क के हवाले से, तालिबान के हवाले से, तो इसलिए अमरीका को ये ऑप्शन ओपन रखना चाहिए कि अगर वहाँ ज़रूरत पड़े सेफ सो कॉल्ड सेफ हेवन्स पे वो ख़त्म करने लिए, तो हम पाकिस्तान के अंदर जाकर भी
इन मुकामात को, सेफ या हेवंस जो हैं, सेंचुरीज जो हैं, इनको हम टारगेट कर सकते हैं। तो बुनियादी तौर पे ये एक उन्होंने अपने इस आर्टिकल में डिस्कस किया है। और अब इससे हमें क्या नताइज अखज करने हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं प्रोग्राम के अगले हिस्से में। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन आवाज़ पाकिस्तान में दोबारा खुश आमदीद। तो हम बात कर रहे थे अफगानिस्तान की, जनरल मैक्रिस्टल का जो आर्टिकल था फॉरेन अफेयर्स में, उसके तनाजुर में। तो नाज़रीन ये बात बिल्कुल वाज़े है कि अमेरिका का, जिस तरह पहले भी हम आवाज़ पाकिस्तान में कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि अमरीका का कतन कोई इरादा नहीं है अफगानिस्तान को छोड़ के जाने का। और अभी हाल ही में पिछले दिनों डिफेंस सेक्रेटरी जो हैं यूएस के, उनका भी एक बयान, जेम्स मैटिस, उनका भी बयान एक नज़र सामने से गुजरा है, नज़रों के सामने से। उनका कहना भी यही है कि अब अमेरिका के लिए दहशतगर्दी बहुत बड़ा ख़तरा नहीं रहा, उससे भी बड़ा ख़तरा चीन और रूस हो गए हैं। अगर वाकई ये बात है कि अमेरिका को अब चीन और रूस से ज़्यादा ख़तरात महसूस होते हैं, तो फिर तो ये बात बिल्कुल समझ में आती है कि अमेरिका का कतन कोई इरादा नहीं है इस इलाके को छोड़ के जाने का। वो चाहता है कि सेंट्रल एशिया में रहे, रूस के करीब रहे, चाइना के करीब रहे, और फिर पाकिस्तान जो कि इस वक्त चीन का हम स्ट्रेटेजी के लाए हैं, BRI में, बेल्ट रोड इनिशिएटिव में हमारा एक बड़ा अहम किरदार है, और CPEC जो है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो छह जो कॉरिडोर्स हैं उसमें से सबसे अहम कॉरिडोर है। तो पाकिस्तान की अहमियत तो कई गुना बढ़ जाती है इस खित्ते में। तो अमेरिका की ख्वाहिश नहीं है, लगता तो कुछ यही है, और जो हम पहले भी कहते रहे हैं वह बिल्कुल सही साबित हो रहा है कि अमेरिका की कतन कोई ख्वाहिश नहीं है या इरादा नहीं है इस इलाके को छोड़ के जाने को। और अफगानिस्तान में भारत उसको रहना है, और अब उसको रहने के लिए कोई जवाज़ भी तलाश करना है, और जवाज़ यही है कि अफगानिस्तान में हालात अच्छे नहीं हैं, पाकिस्तान की वजह से वहाँ पे स्टेबिलिटी नहीं आ पा रही, तो इसलिए अब चूंकि पाकिस्तान पे भी प्रेशर डालना है, वहाँ पे रहना है, वो अफगानिस्तान को दोबारा इस तरह नहीं छोड़ सकते कि वहाँ फिर एक खलासा पैदा हो और फिर दहशतगर्द वहाँ पे अपने कदम जमाएं। तो इस किस्म के सारे हिले बहाने जो हैं वो इन्वोक होते हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, और अमेरिका यही कर रहा है और अपने लिए बहाने तलाश कर रहा है कि मुस्तकिल तौर पे अफगानिस्तान में अपने कदम जमाए जाएं। मुश्किल इस वक्त यह है नाज़रीन कि चाइना यकीनन एक बड़ी पावर है, उभरती हुई पावर है, उसके इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं हर जगह, लेकिन अफगानिस्तान में बदकिस्मती के साथ जो चाइना का फुटप्रिंट है वो ना होने के बराबर है। अगर आप देखिए तो 2008 में आयनिक कॉपर माइंस का जो प्रोजेक्ट था वो भी अफगानिस्तान ने चाइना को दिया था, लेकिन चाइना उस पर कोई काम शुरू नहीं कर सका, और उसकी वजूहात हैं, सिक्योरिटी सिचुएशन ही इतनी अच्छी नहीं है वहाँ पे के हालात को काबू में किया जाए या उस प्रोजेक्ट को शुरू किया जाता। तो वो प्रोजेक्ट $3 बिलियन का प्रोजेक्ट है, वो वहीं का वहीं है, उस पर कोई ख़ास पेशकदमी नहीं, आगे पेशरफ नहीं हुई, जिसकी वजह से चाइना का जो जो प्रेजेंस है, जो फुटप्रिंट अफगानिस्तान में ना होने के बराबर है, इसलिए चाइना का कोई इन्फ्लुएंस एज सच अफगानिस्तान में मुझे ज़ाती तौर पर नज़र नहीं आता। गो के चाइना इस वक्त एक ट्राइलेट से फरीकी अमल पर काम कर रहा है, पाकिस्तान, चाइना और अफगानिस्तान, लेकिन मैं नहीं समझता कि उसका भी कोई खातिर ख्वाह नतीजा निकलने वाला है, क्योंकि इस वक्त जो काबुल की हुकूमत है वो बिल्कुल अमेरिका और भारत के असर में है, और वो कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे जो कि वॉशिंगटन में या न्यू दिल्ली में उसको मस्बत तरीके से ना देखा जाए। इसीलिए आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान जो CPEC है या CPEC को ज्वाइन करने भी ले तो लाल से काम ले रहा है, वो CPEC को ज्वाइन नहीं करना चाहता, क्योंकि उसका ख्याल, और उसने इस अपनी शमूलियत को
भारत के साथ वागा के थ्रू तिजारत करने से मुंसलिक मशरूत कर दिया है कि जब तक पाकिस्तान ये जो लैंड रूट है वागा के थ्रू जब तक ये अलाउ नहीं करेगा भारत और अफगानिस्तान के दरमियान तिजारत के लिए, उस वक्त तक भारत जो अफगानिस्तान है वो सी पैक को ज्वाइन नहीं करेगा, और ना ही जो एप्टा है अफगानिस्तान पाकिस्तान ट्रांजिट ट्रेड एग्रीमेंट उसके लिए निगोसिएशंस के लिए वो आमादा है, क्योंकि इस मुआहदे के तहत नाज़रीन आप जानते हैं कि हमें सेंट्रल एशिया तक रसाई भी हासिल होना थी, लेकिन अब अफगानिस्तान ने उसको मशरूत कर दिया है वागा के थ्रू ट्रेड्स के साथ। मसला कुछ यूँ है कि भारत को इस बात का एहसास होना चाहिए कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात की नोयत हमेशा इसी तरह रही है और आगे भी कोई अच्छे होने की उम्मीद नहीं है, क्योंकि हमारे बुनियादी इश्यूज़ हैं, ख़ास तौर पर जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा है। जब तक ये तनाज़ा हल नहीं होता पाकिस्तान और भारत के दरमियान बामी एतमाद की वो फ़ज़ा कायम नहीं हो सकती जो किसी भी इक्तिसादी तआवुन के लिए बड़ी ज़रूरी होती है। तो अफगानिस्तान को ये नहीं चाहिए कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उनको पाकिस्तान और भारत के जो ताल्लुकात हैं उसका हॉस्टेज बना दें, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के दरमियान के जो ताल्लुकात हैं उसमें तो ऊंच नीच बहुत आती रहेगी जब तक जम्मू और कश्मीर का तनाज़ और दूसरे जो हमारे मसाइल वो हल नहीं होते। तो मैं नहीं समझता कि ये कोई बहुत दानिशमंदाना इकदाम है या अफगानिस्तान की पॉलिसी है कि वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी को पाकिस्तान भारत के ताल्लुकात से मशरूत कर रहा है। लेकिन अब क्या किया जाए, क्योंकि काबुल रिजीम जो है प्रेसिडेंट कारज़ाई से लेकर और इस वक्त की रिजीम खास तौर पे जो नेशनल डायरेक्टरेट ऑफ सिक्योरिटी है भारत इंडिया अफगानिस्तान का वो तो बिल्कुल भारत के असर रसूख में है, तो उनसे कुछ खैर की तवक्को करना भी मैं समझता हूँ कि मुनासिब नहीं है, और ये सिलसिला चलता रहेगा। और मुझे यूँ महसूस होता है कि भारत अफगानिस्तान जो है वो ना तो सी पैक को कबूल करेगा, और अगर वो कबूल कर भी लेता है या उसको एक्सेप्ट कर भी लेता है वो भी एक किस्म का परफंक्ट्री रस्मन रस्मन बात होगी, उसके टेंजिबल या कंक्रीट तौर पे क्या नतायज निकलते हैं ये हमें मालूम नहीं, लेकिन वो हनूज अभी बहुत दूर है ये मामला। और इससे मैंने पहले अर्ज़ किया चाइना का भी वो असर रसूख हमें नज़र नहीं आता कि वो अफगानिस्तान को कायल कर सके या उस पर अपना असर रसूख इस्तेमाल कर सके वो भारत के सी पैक को वो ज्वाइन करे, तो ये मुझे मुश्किल नज़र आता है। और फिर दूसरी बात ये नाज़रीन के सी पैक हमें इस वक्त हमारे लिए अफगानिस्तान का सी पैक ज्वाइन करना कोई इतनी बड़ी मैं समझता हूँ अर्जेंट बात नहीं है इस वक्त। अभी हमारा फोकस सी पैक की जो हमारा अपने डोमेस्टिकली हमें उसको इम्प्लीमेंट करना है या उस प्रोडक्ट का पाए तक मील तक पहुँचाना है उस पर फोकस होना चाहिए, जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं उनको फौरन से फौरन मुकम्मल करना चाहिए, गवादर पोर्ट को फौरन से फौरन हमें फंक्शनल करना है और उसको और जो हमारा फिर उसका स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं उनके बारे में सोचना है। तो जब हमें अभी अपनी टाइम लाइन्स जो हैं उनको मीट करना है, उसके बाद अभी हमारे पास वक्त है कि हम अफगानिस्तान के मामले को बाद में देख सकते हैं, वो अभी कोई इतना अर्जेंट मामला नहीं है मेरी असेसमेंट में। तो बुनियादी तौर पर इस वक्त हमें अपना फोकस करना है, लेकिन साथ साथ भारत हमें अफगानिस्तान से भी इंगेज अपने आप को इंगेज रखना है, US के साथ भी रखना है, ताकि जो भी इसमें मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं उनको हम दूर करने की कोशिश कर सकें। और इस वक्त बड़ी एक्टिव डिप्लोमेसी की ज़रूरत है हर सतह पे और हर जगह, क्योंकि हमें अपना नैरेटिव पहुंचाना है दुनिया को, और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान में पिछले कुछ अरसे से हमने काफ़ी स्पेस छोड़ दी है। हमारी जो एक्सपोर्ट्स थी वो बहुत अच्छी थी कि ज़माने में, अब वो तकरीबन 1 से 1.5 बिलियन तक रह गई हैं, वहाँ भी हमने वी लॉस्ट द ग्राउंड। इसी तरह जो हमारी पब्लिक डिप्लोमेसी है उसमें भी बहुत कमी बेशी है, हमें अफगान लोगों को रीच आउट करना है। मैं अक्सर ये बात लोग कहते हैं कि जी हम कुछ खैर की तवक्को नहीं रख सकते अफगान के लोगों से भी, क्योंकि
हमने 30 साल 32 साल अफगानिस्तान के लोगों को यहाँ पनाह दी, यहाँ मुहाजिरीन को हमने लुक आफ्टर किया तकरीबन 50 लाख के करीब, लेकिन हमें इन रिटर्न क्या मिला? हमें अफगानिस्तान के लोगों ने भी बुरा भला कहा, पाकिस्तान को हमेशा तनकीद का निशाना बनाते रहे हैं, तो हमें अफगानिस्तान के लोगों से भी खैर की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। ये भी एक आर्गुमेंट है, इसमें भी किसी हद तक मेरिट है, लेकिन बहरहाल मैं अभी भी समझता हूँ कि अफगानिस्तान के जो लोग हैं उसमें हमें अपनी कोशिशें जारी रखनी चाहिए, उनको हमें अभी भी मैं समझता हूँ हमारे पास एक रूम है कि हम अपना वहाँ पे उनको अफगानिस्तान के लोगों को कम से कम ये बता सकते हैं कि पाकिस्तान सिंसियर है अफगानिस्तान में पीस के लिए, और पीस तभी मुमकिन है जब अफगानिस्तान की गवर्नमेंट तालिबान के साथ जेन्युइन मुज़ाकरात करे, क्योंकि और कोई रास्ता नहीं है। लड़ाई से या हमने देखा जंग से अब अमन वहाँ नहीं आ सकता। वाहिद और वाहिद रास्ता ये है कि जो इस वक्त काबुल की हुकूमत है ये अफगान जो तालिबान के साथ जेन्युइन मुज़ाकरात करे और पावर शेयरिंग के फार्मूले पे कोई काम करे। जब तक वो अफगान गवर्नमेंट नहीं चाहेगी या उसको एक्सेप्ट नहीं करेगी उस वक्त अफगानिस्तान में अमन आ नहीं सकता। तो बुनियादी हमारा नुक्ता नज़र यही होना चाहिए और यही हमारी जो है हमारा नैरेटिव भी होना चाहिए। नाज़रीन एक और कुछ और दो चीज़ें भी थी डिस्कस करने की जो हम कोशिश करेंगे कि अगले सेगमेंट में हम उसको डिस्कस करें, ख़ास तौर पे जो डेवोस जो है स्विट्ज़रलैंड में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हो रहा है कल से शुरू, उस पर मैं कुछ थोड़ी मुख्तसरन बात करना चाहता हूँ। अगले सेगमेंट में से बात करते हैं, अगले सेगमेंट में आपकी कॉल्स भी लेंगे। तो हमें जो आज मौजूदात हमने डिस्कस किए हैं, जाने से पहले मुख्तसरन नाज़रीन राव अनवार साहब का किस्सा भी छिड़ा हुआ है आजकल पाकिस्तान में। मेरी सिर्फ यही गुजारिश है राव अनवार साहब से कि वो कमेटी के सामने ज़रूर पेश हों। अगर उनको अपने अपने डिपार्टमेंट से महकमे से अगर इंसाफ की तवक्को नहीं है तो फिर वो अंदाज़ा कर सकते हैं कि आम लोगों का क्या हाल होगा। तो वो तो खुद एक पुलिस ऑफिसर हैं और उनको चाहिए कि वो एक सबूत दें अपने एक अफसर होने का और अपने डिपार्टमेंट पे एतबार करें, क्योंकि वो खुद एक आला अफसर हैं। तो कोई वजह नहीं है कि उनसे इंसाफ ना हो, तो अब इसको भी ख़त्म हो जाना चाहिए। उनका अपने नुक्ता नज़र है, मैं उनका टेलीविज़न पे इंटरव्यू देख रहा था, वो कुछ वैलिड पॉइंट्स रेज कर रहे हैं, लेकिन बहरहाल इस मसले को भी अब ख़त्म होना चाहिए और उनको कमेटी के सामने पेश होकर अपनी पोजीशन वाज़ेह कर लेनी चाहिए और फिर लेट द कमेटी डिसाइड, उनको फैसला करने का फिर दे दें इख्तियार। और ये सारे उनके सीनियर कलीग्स ही हैं जो कि डिसीजन जो भी उनके बारे में फैसला करें, तो उनको बहरहाल अपने डिपार्टमेंट में अपने सीनियर्स पे एतमाद होना चाहिए, जिस तरह वो आम लोगों से ये तवक्को रखते हैं कि वो पुलिस डिपार्टमेंट पे एतबार करें या एतमाद करें। तो नाज़रीन वक्फा लेते हैं और उसके बाद हाजिर होते हैं, आपकी कॉल्स भी लेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन आवाज़ पाकिस्तान में दोबारा खुश आमदीद, हमारे साथ एक कॉलर हैं राइमा रावलपिंडी से। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम राइमा, आप क्या कहना चाहती हैं? सर मैं ये जो रिसेंटली भी अफगानिस्तान में जो होटल पर हमला हुआ है उसके बारे में मैं बात करना चाहती हूँ। जी फरमाइए। कि एक तरफ तो अमेरिका पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा करता है, दूसरी तरफ वो अफगानिस्तान को छोड़ता भी नहीं है। तो अब क्या यहाँ पर अमेरिका की खुद नाकामी का सबूत नहीं मिल रहा? क्या दुनिया ये नहीं देख रही कि अमेरिका जो है वो जिस बेसिस पर अफगानिस्तान में है वो तो उसके मतलब अगेंस्ट जा रहा है, मतलब वो तो खुद वहां पर नाकाम हो रहा है। बहुत शुक्रिया राइमा आपके सवाल का, थैंक यू वेरी मच। बुनियादी तौर पे मेरा तो जो मेरी असेसमेंट तो वो यही कहती है कि अमेरिका शायद अफगानिस्तान में मुकम्मल तौर पे कामयाब होना ही नहीं चाहता। वो बस चाहता है कि काबुल तक जो है अस्र रसूख कायम रहे, उनके पास बगरा में बेसिस रहें,
जब भी उनका दिल चाहे वो एयर स्ट्राइक करें अफगानिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में और पाकिस्तान को भी धमकियां देते रहें और उनको एक जवाब मिलता रहे अफगानिस्तान में रहने का, यही बुनियादी तौर पे पॉलिसी है। वो इस इलाके को छोड़कर जाना नहीं चाहते। एक और हमारे साथ कॉलर हैं, कौन साहब बोल रहे हैं? जी जी, मैं हुमायूं, अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमायूं बोल रहा हूँ जी, रावलपिंडी से। वालेकुम अस्सलाम हुमायूं साहब, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। शेख रशीद साहब ने अभी तक इस्तीफा नहीं दिया, क्या कहते हैं आप? जी, वो नहीं देंगे जी। तो फिर इतना बड़ा क्लेम क्यों किया था उन्होंने इस जलसे में? वो इससे पहले बहुत सारे क्लेम कर चुके हैं जी आज तक। नहीं तो आप रावलपिंडी से, आपने उनको वोट भी दिया होगा, आई एम श्योर। अल्लाह ना करे जी मैं उसे वोट दूं, अल्लाह ना करे मैं उसे वोट दूं। अच्छा, आप क्या कहना चाहते हैं बताइए? क्या फेंकना बेहतर समझता हूँ, उसे वोट देना बेहतर ही समझता। ओह माय गॉश, आप क्या कहना चाहते हैं? मैं देखें जी, 9/11 के बाद ये जो क्रिएटेड फिनोमेना जो हमारा इधर आया है सारा, और मुशर्रफ साहब ने जो कुछ किया वो आपके सामने ही है, और फिर जो आज तक हमारे साथ हुआ, वो कहते हैं ना कि आपने बार बार आप उनसे वफा की उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं, जो आपको उनसे है वफा की नहीं उम्मीद, बिल्कुल। हाँ जी, ये तो आपके सामने है सारा, ये जो कुछ हो रहा है अफगानिस्तान में, जो कुछ कर रहे हैं सारे, ये आज की बात नहीं है, ये पिछले काफी अरसे से आपके सामने चल रहे हैं। और अमेरिका जो है वो अब वो पूरी जो अब वो नाकाम हो चुके हैं, लेकिन मसला ये है, वो कहता है कि मुझे अब जिसने दिखा दिया था वो कौन था, मुझे जरा ये बता दे, अब मुझे किसी तरीके से मुझे बचाओ यहाँ से, या तुम खुद भी इसमें घुस जाओ जाकर, और तुम्हारे वो जो उनकी जंग है वो हमारे सर पे थोपना चाहता है, सीधी बात है, ताकि ये हो जाए। हम जो है अभी आस्ता आस्ता वो तरक्की की तरफ जा रहे हैं कि ये जो सी पैक वगैरह हो गया, ये सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारे इधर से वो जो काम है वो रुके हुए हैं, और ये एक नया बीच में आपके सामने आ गया सारा। तो दुआ करें कि अल्लाह ताला की जात हमें कौम बनना बस सिखा दे। मैं तो एक आखिर में बात करूंगा कि चाहे वो अफगानिस्तान है चाहे वो इंडिया है, जहाँ से बम आए वहीं पर बम फेंका जाए, बस सीधी बात है जी। अब गैरत के साथ जीना है हमने, अब मजीद मेरा ख्याल है कि इसके अंदर कोई दूसरी बात हो नहीं सकती। बहुत शुक्रिया, नाम था जिसका बस वो हमने उसको। बहुत शुक्रिया हुमायूं खान साहब, बहुत शुक्रिया आपने टेलीफोन कॉल किया और अपने ख्याल से हमें आगाह किया, मैं बहुत मशकूर हूँ। आपकी बात दुरुस्त है कि कौमों को गैरत के साथ जीना चाहिए, और लेकिन उसके लिए कुछ बुनियादी फैसले भी करने पड़ते हैं। इस ये जो सफ़र है ये इतना आसान नहीं है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान का जो सफ़र है पिछले 40 साल से कदर मुश्किल हो गया है। अब हमें कुछ बुनियादी फैसले करने हैं, और उन बुनियादी फैसलों का ताल्लुक यकीन जानिए हमारी आवाम से नहीं है एज सच। बुनियादी तौर पे ये फैसला हमारी हमारी एलीट क्लास ने करना है कि हम कितनी कुर्बानियां दे सकते हैं अपनी रियासत की तरक्की, इसकी इंटेग्रिटी और इसकी प्रोटेक्शन के लिए। और अगर हम बुनियादी हमारी एलीट क्लास ये बुनियादी फैसला कर लेगी तो फिर कोई वजह नहीं है कि हम वो सब कुर्बानियां दे जाएं जो रियासत को इस वक्त दरकार हैं आगे बढ़ने के लिए। हमारे साथ एक कॉलर हैं, कौन साहब बोल रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नसरीन है जी। जी वालेकुम अस्सलाम नसरीन, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं कराची से बात कर रही हूँ बाकी साहब, एक बहुत इम्पोर्टेंट बात करनी थी। फरमाइए। मैं कोई हुकूमत को सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, लेकिन मैं समझती हूँ कि अगर कोई अच्छा काम हो रहा है, कहीं कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है, जैसे अभी श्रीलंका हम मैं पार्टिसिपेट करके आई हूँ, आई एम अ रिटायर्ड सिविल सर्वेंट, एंड सिंगल कंट्री एग्जीबिशन थी। आप यकीन करें बहुत बहुत अच्छा सॉफ्ट इमेज पाकिस्तान का गया, और लोग जो स्मॉल मीडियम एंटरप्रेन्योर्स हैं, बड़े ब्रांड्स भी थे, वो बहुत अच्छा बिजनेस करके आए वहां से। माशाल्लाह। उसके साथ साथ चूंकि आप एक डिप्लोमेट हैं, आप ही इस मसले को बहुत ज्यादा हाईलाइट कर सकते हैं। हमारे जो कमर्शियल काउंसलर्स और एम्बेसडर्स हैं बाहर, माफ कीजिएगा, वो लोग काम नहीं कर रहे हैं। आई एम सॉरी टू से, पर्टिकुलरली कमर्शियल अटैशीज, ट्रेड काउंसलर्स एंड ट्रेड मिनिस्टर्स, वो वहां जाते हैं बाहर, और आपसे ज्यादा ये बात कोई नहीं जानता होगा, बेशक आप ना कहें यहां, कि अगर ये लोग चाहें तो ना हमारे वीजे बंद हो, बिजनेस वीजा हर जगह का बंद है, जहां अच्छा बिजनेस है, मतलब यूएस में, यूके में, कनाडा में, यूरोप में, यूरोप में तो खैर इतनी प्रॉब्लम अभी नहीं आई है, लेकिन इंडिया में, बांग्लादेश में, इन जगहों पे भी बहुत अच्छा बिजनेस है, और स्मॉल मीडियम एंटरप्रेन्योर के लिए, पर्टिकुलरली वुमेन एंटरप्रेन्योर के लिए बहुत अच्छा बिजनेस है, मगर वीजे बंद है। तो आप अपना कोई एग्जीबिशन लेकर भी साथ गई थी आप कुछ? जी मैं अपना प्रोडक्ट साथ लेकर गई थी। अच्छा। मैंने रिटायरमेंट के बाद
जी तो अब इसमें टिडैप का बहुत बड़ा कमाल है. मैं समझती थी टिडैप काम नहीं कर रहा, लेकिन उन्होंने ये एग्जीबिशन करके ये प्रूफ किया कि अगर हम चाहें तो इतना पोटेंशियल है कुछ इदारों में कि वो काम कर सकते हैं. माशाल्लाह मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ नसरीन साहब. टिडैप ने पिछले कुछ सालों में बड़ा अच्छा काम किया है और खास तौर पे जर्मनी, फ्रांस, यूएस, यूके, इंडिया में भी, इवन जब मैं वहां था वहां भी हमने एक बड़ा जबरदस्त एग्जीबिशन, सिंगल कंट्री एग्जीबिशन करवाया था पाकिस्तान का, और जो रिस्पांस वहां से मिला था वो भी अनप्रेसिडेंटेड था. इसी तरह आप श्रीलंका का भी जिक्र कर रही हैं. बुनियादी जो मसला है नसरीन साहिबा वो यही है कि एग्जीबिशन तो माशाल्लाह अच्छे हम करवा लेते हैं और उसमें हमारा एक्सपीरियंस भी है. एक कॉलर है, उनकी कॉल लेने के बाद फिर इस मौजू पे बात करता हूँ मैं. कौन साहब बोल रहे हैं? हेलो. तो मैं बुनियादी तौर पे जो मसला है नसरीन साहिबा वो यही है कि एग्जीबिशन तो हो गए, आप अगला मरहला होता है कि एक सस्टेन्ड तरीके से एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटी हो. उसमें मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि उसमें हम जो है थोड़ा सा हमारे गैप्स हैं. यहाँ इस्लामाबाद में भी कोऑर्डिनेशन की कमी है. एक कॉलर हैं, कौन सा बोल रहे हैं? अस्सलामुअलैकुम. जी वालेकुम अस्सलाम. जी मैं कलीम अब्बास बात कर रहा हूँ. जी कलीम साहब कहाँ से बोल रहे हैं आप? जी लाहौर से बात कर रहा हूँ. बात कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा करम है. क्या कहना चाहते हैं कलीम साहब आप? लाहौर से बात कर रहा हूँ. जी जी फरमाइए क्या कहना चाहते हैं. अच्छा आपसे मेरी अक्सर बात होती रहती है. जी जी शायद आपको याद हो. जी जी बिल्कुल. अच्छा सर आपने बताया था कि अमेरिका गवर्नमेंट जो है अफगानिस्तान में तालिबान के साथ मुज़ाकरात करे. जी जी. लेकिन ये नामुमकिन है. बिल्कुल. मुझे जनरल हमीदपुर की बात बड़ी याद आती है, आपको भी याद हो. वो कहते थे कि वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बहाना, अफगानिस्तान ठिकाना और पाकिस्तान निशाना. पाकिस्तान निशाना. जी हाँ वो बिल्कुल ये कहा करते थे. अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे. उनका ये उनका वाकई और बात समझ में भी आती है कि पाकिस्तान भी निशाना शायद है, कुछ चीन भी है और कुछ सारा इलाका भी है. और भारत हमें भारत अपना जो है अपने होशो आवाज के साथ अपनी जो है पॉलिसीज को मुरतब करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि इस वक्त भी मुश्किलात तो बहुत हैं. एक कॉलर है हमारे साथ, कौन साहब बोल रहे हैं? मोहम्मद इलिया. जी इलिया साहब खैरियत से हैं, आप क्या कहना जी चाहते हैं? उसमें बस ऐसे ही हम भी अपने दिल की आवाज बताएं. जी बताएं आपकी आवाज, आवाज पाकिस्तान ही है हुजूर. इंशाल्लाह मैं यही कहना चाहता हूँ कि इतनी लंबी लंबी बहस है, इसमें सिर्फ कुरान पाक में है कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि यहूदन सारा कभी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते. ठीक है इस सिलसिले में बात कर रहे हैं. ठीक है लेकिन देखें यहूद और नसारा दोस्त तो नहीं हो सकते, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि उनसे हम कोई जो है कोई हमारा इंटरेक्शन भी नहीं हो सकता या हम कोई ताल्लुकात भी नहीं रख सकते. भारत हमें इस दुनिया में रहना है और यहूद और नसारा इस वक्त अगर आप यकीन हम देख ही रहे हैं कि वो दुनिया को डोमिनेट भी कर रहे हैं, तो हमें भारत उनके साथ इंगेज तो करना है अपने आप को. हमारा ये मैं समझता हूँ कि हमारे में इतनी सलाहियत होनी चाहिए कि हम किस तरह उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं, किस तरह दुनिया के साथ इंगेज करते हैं और अपने लिए रास्ते बनाते हैं. और यही डिप्लोमेसी की असल हकीकत है कि अपने लिए किस तरह आप आगे निकलने के रास्ते तलाश करते हैं, किस तरह अपने लिए स्पेस क्रिएट करते हैं अपनी रियासत के लिए. और उसमें सिर्फ सियासी तौर एतबार से नहीं बल्कि इक्तिसादी तौर पे भी, तिजारती तौर पे भी, मिलिटरीली भी अपने लिए रास्ते, ताकि आप एक मजबूत रियासत के तौर पे उभरें. और यही मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का मुतमईन नज़र होना चाहिए और हमारी खारजा पॉलिसी का भी यही यही अहदाफ होने चाहिए. और बहरहाल इस वक्त मुश्किलात तो हैं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें किसी न किसी हद तक आगे भी बढ़ रही हैं. हम उम्मीद करते हैं और मैं हर प्रोग्राम के आखिर में ये ज़रूर बात करता हूँ कि जो अगला इंतखाबात आ रहे हैं बड़े अहमियत के हामिल हैं. हमें सबको बड़े सोच समझ के अपने जो वोट का फ़र्ज़ है वो अदा करना है. ये हक भी है और आपका फ़र्ज़ भी है.
और इसका सही अदा होना बहुत ज़रूरी है, और अगले इंतखाबात के नतीजे में एक अच्छी मजबूत हकूमत को मारज उस वजूद में आना चाहिए ताकि पाकिस्तान को वो सही रास्ते पे ले जा सके। और इसी के साथ नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। खातिर गज़नवी जो पेशावर के एक मेरे शहर के शायर थे, उनके एक दो गज़ल के दो अशार हैं, इसके साथ इन अशार के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं। गो ज़रा सी बात पर बरसों के यार आने गए, गो ज़रा सी बात पर बरसों के यार आने गए, लेकिन इतना तो हुआ कुछ लोग पहचाने गए। मैं इसे शोहरत कहूँ या अपनी रुसवाई कहूँ, मुझसे पहले उस गली में मेरे अफसाने गए। कल मुलाकात होगी नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।